एक जमाने में जंगलों और चांदी जैसी झीलों वाले एक राज्य में सिगफ्रीड नाम का एक जवान राजकुमार रहता था। उसके लोग उसे सिर्फ उसके ताज के लिए ही नहीं बल्कि उसके नरम दिल के लिए भी प्यार करते थे। लेकिन अंदर ही अंदर उसे एक चाहत महसूस हो रही थी। वो एक ऐसे प्यार की कामना कर रहा था जो सच्चा हो, ना कि किसी फर से तय किया गया हो। उसके 21वें जन्मदिन से एक दिन पहले महल मशालों और म्यूजिक से जगमगा उठा। हम आज रात राज्य के भविष्य के लिए मजबूती से खड़े हैं। मेरे बेटे, अब तुम एक आदमी हो। 7 दिनों में रॉयल बॉल में तुम्हें एक दुल्हन चुननी होगी। एक ही रात में दुल्हन चुनना प्यार नहीं बल्कि एक सौदा जैसा लग रहा था। उस रात शांति की जरूरत महसूस करते हुए सिगफ्रीड खिसक गया। वो म्यूजिक के साथ घने जंगल में घूमता रहा, तारों के नीचे शांति की तलाश में। पानी पर हंसों का झुंड तैर रहा था। उनके पंख मोतियों की तरह चमक रहे थे। अविश्वसनीय, उनमें सबसे आगे वाला सबसे ज्यादा चमक रहा था। फिर भी उसकी आंखों में गहरा दुख था। जैसे ही वे किनारे पर पहुंचे, कुछ जादुई हुआ। उसकी आंखों के सामने हंस लड़कियों में बदल गए। प्लीज डरो मत, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। तुम कौन हो? सिगफ्रीड ने उस रहस्यमयी औरत को इज्जत से झुककर प्रणाम किया। मैं प्रिंस सिगफ्रीड हूँ। लेकिन मुझे बताओ, तुम पंखों में क्यों छिपती हो? मैं ओडेट हूँ, एक बुरी जादूगरनी। बैरन रॉथबार्ट ने हमें श्राप दिया था। ये बहुत बुरा है। क्या श्राप तोड़ा जा सकता है? सिर्फ सच्चे प्यार की कसम ही इसे तोड़ सकती है। एक ऐसी कसम जिसने पहले कभी प्यार न किया हो। सिगफ्रीड का दिल धड़क उठा। उसे वो खूबसूरती मिल गई थी जिसका वो सपना देख रहा था। सुबह होने वाली है, हमें जल्द ही वापस लौटना होगा। मुझे तुमसे फिर मिलना है। मैं तुम्हारे बारे में और जानना चाहता हूँ। क्या मैं कल वापस आ सकता हूँ? तो आ जाओ, मैं इंतजार करूँगा। जैसे ही सूरज उगा, जादू फिर से हावी हो गया। ओडेट पानी में लौट आया, सिगफ्रीड को किनारे पर आजाद छोड़कर। लेकिन राजकुमार अब अकेला नहीं था। उसके पास एक छिपी हुई उम्मीद थी। अगली रात सिगफ्रीड म्यूजिक वापस आया। इस बार वो चुप्पी नहीं लाया, वो कहानियां लाया। और फिर ओडेट आई। उसका चेहरा शांत खुशी से चमक रहा था। ये सुंदर है, धन्यवाद। यहाँ सब कुछ बहुत शांतिपूर्ण है। काश हम हमेशा के लिए यहाँ रह पाते। मुझे अपनी दुनिया के बारे में बताओ, क्या ये आजाद है? ये हो सकती है। मैं एक ऐसे भविष्य का सपना देखता हूँ जहाँ प्यार हमें गाइड करे, रूल न करे। उनके बीच प्यार खिल उठा, एक नए पत्ते की तरह नर्म और नाजुक। ओडेट, मैं अब तुम्हारा श्राप तोड़ सकता हूँ। मैं कसम खा सकता हूँ। नहीं, अभी नहीं। कसम पक्की होनी चाहिए। अगर तुमने इसे तोड़ा तो मैं हमेशा के लिए खो जाऊंगी। सिगफ्रीड इंतजार कर रहा था, क्योंकि प्यार सिर्फ चाहत से ज्यादा होना चाहिए। दिन तेजी से बीत रहे थे। तीसरी रात को रॉयल बॉल पास आ रही थी। बॉल से एक रात पहले सिगफ्रीड आया। ओडेट की आंखें दुख और चाहत से चमक रही थी। वो जानती थी कि यही पल है। ओडेट, कल बॉल है। मुझे एक दुल्हन चुननी है। फिर तुम किसी दूर देश से एक राजकुमारी चुनोगी। नहीं, मैं तुम्हें चुनता हूँ। बॉल में आओ। मैं पूरे राज्य के सामने अपने प्यार का इजहार करूंगा। सिगफ्रीड ने स्वर्ग और पृथ्वी के सामने कसम खाई। उसका दिल हंस रानी का था। लेकिन सावधान रहना, बैरन रॉथबार्ट हमें रोकने की कोशिश करेगा। वो तुम्हें धोखा देने की कोशिश करेगा। मैं तुम्हें जान जाऊंगा। कोई जादू सच्चे प्यार को नहीं छिपा सकता। कल रात तक। लेकिन वो अकेले नहीं थे। परछाइयों से कोई देख रहा था। मूर्ख राजकुमार, तुम मेरा श्राप कभी नहीं तोड़ पाओगे। जादूगर ने एक क्रूर प्लान बनाया, शीशे और जादू की चाल। रॉयल बॉल की सुबह आ गई। सिगफ्रीड तैयार था। आज रात ओडेट, आज रात हम आजाद हैं। रॉयल बॉल सोने और रेशम का तमाशा था। दुनिया भर से राजकुमारियां आईं, फिर भी सिगफ्रीड की नजर सिर्फ दरवाजों पर ही टिकी रही। वो अपनी हंस रानी का इंतजार कर रहा था। सिगफ्रीड, तुम्हें डांस करना होगा। मेहमान इंतजार कर रहे हैं। बस एक पल और माँ। अचानक म्यूजिक बंद हो गया। भीड़ में सन्नाटा छा गया। नए मेहमान आ गए थे। एक रहस्यमयी लॉर्ड और उनकी बेटी।
ओडेट, तुम आ गई? मेरे राजकुमार, क्या तुम्हें लगा कि मैं नहीं आऊंगी? उन्होंने डांस किया, लेकिन झील के किनारे आराम से टहलने के उलट ये डांस तेज और जोशीला था। वो हंस की तरह शान से चलती थी, लेकिन बाज की तेजी से। महल की विंडो के बाहर असली ओडेट निराशा में अनदेखा देख रहा था। मुझे पता था कि तुम आजाद हो जाओगी। जादू और प्यार में अंधे होकर सिगफ्रीड ने अपना फैसला कर लिया। माँ, मैंने चुन लिया है, ये मेरी दुल्हन है। मैं इससे अपने हमेशा के प्यार की कसम खाता हूँ। तुमने मुझसे कसम खाई थी, अब ओडेट हमेशा के लिए खो गई है। भेस उतर गया। रॉथबार्ट ने अपना असली भयानक रूप दिखाया। नहीं, मैंने क्या कर दिया है? तुमने अपना वादा तोड़ दिया है। वो झील की है। उसे निराशा ने जकड़ लिया, लेकिन वो हार नहीं मान सका। मुझे उसे बचाना ही होगा, भले ही मेरी जान चली जाए। वो तूफान में वापस आंसुओं की झील की ओर भागा। शांत झील अब काले जादू का भंडार बन गई थी और वहाँ अंत का इंतजार कर रही थी ओडेट। ओडेट, मेरे साथ रहो, प्लीज मुझे मत छोड़ो। ओडेट, मुझे माफ कर दो, मुझे जादू से धोखा मिला। कसम टूट गई है। रॉथबार्ट आ रहा है। पानी मंथन हुआ और अंधेरा हो गया। जादूगर गहराई से ऊपर आया। वो मेरी है। छोड़ो प्रिंस छोटे, मैं उसे कभी नहीं छोड़ूंगा। लेकिन सिगफ्रीड भागा नहीं। वो तूफान के सामने डटा रहा। उसके चारों ओर काला जादू गरज रहा था, लेकिन उसका प्यार एक ढाल था। उसकी हिम्मत देखकर ओडेट के दिल में किसी भी श्राप से ज्यादा तेज रोशनी जल उठी। साथ में सच्चे प्यार की ताकत अंधेरे से टकराई। नहीं, वो रोशनी जो जलती है। आखिरी बहादुरी के साथ सिगफ्रीड ने बुरे जादू के सोर्स को तोड़ दिया। जादूगर चिल्लाया जब परछाइयों ने उसे निगल लिया। हमेशा के लिए गायब हो गया। शांति छा गई। तूफान छट गया, जिसे एक नई सुबह का रास्ता बना। श्राप किसी कसम से नहीं, बल्कि कुर्बानी से टूटा था। जादू टूट गया है। हम आखिरकार आजाद हो गए हैं। तुमने हमें बचाया, प्यार ने हमें बचाया। जीत की खबर पूरे देश में फैल गई। अंधेरा छट गया था। सिगफ्रीड और ओडेट की शादी होते ही घंटियां बजी। रानी को अब सच पता चल गया था, प्यार सबसे ताकतवर जादू है। हंस कन्याएं गर्म सूरज में अपनी जिंदगी जीने के लिए आजाद थीं, हमेशा के लिए, हमेशा और हमेशा के लिए। और इसलिए जहां कभी दुख था, अब वहां सिर्फ रोशनी थी, क्योंकि सच्चे प्यार की जीत हुई थी और वे सब हमेशा खुशी खुशी रहने लगे।